सो हेलो गाइस, तो टेक बचन फिर से और एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। गाइस वीडियो का एंड में तो आपको पता चल गया हम किस टॉपिक के अंदर बात करने वाले हैं। हाँ गाइस, आप लोग बहुत ज्यादा क्रिएटर लोग जो है परेशानी में हो। बहुत ज्यादा क्रिएटर बड़ा बड़ा यूट्यूबर क्या होता है ना, जब भी वीडियो एडिट करते हैं और भी बहुत सारे जो मीम्स होता है ना, ऐड कर देते हैं और वीडियो को बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव बना देते हो। लेकिन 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 गाइस, आप जैसे कि वीडियो एडिट करते हो, जैसे साउंड ऐड करते हो, आ जाता है कॉपीराइट। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे फ्री में आप यूज करके कोई भी कॉपीराइट क्लेम्स कुछ भी नहीं आएगा। फ्री मीम साउंड है, आप कैसे यूज करोगे। तो इसके लिए पूरा वीडियो आपको देखना होगा लास्ट तक। अगर आप चैनल पहली बार तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक या कमेंट कर देना। तो चल स्टार्ट है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस वो जो मीम साउंड है आपको यूज करने के लिए और डाउनलोड करने के लिए क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले मेरा वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो ज्यादा वेस्ट टाइम नहीं करूंगा आपका, जस्ट हम भी जानते हैं, हम भी क्रिएटर है, ज्यादा टाइम अगर वेस्ट करेंगे मेरे को भी आप लोग गाली दोगे, ठीक है। तो चलो गाइस वीडियो को फटाफट स्टार्ट करें। सबसे पहले आप करना है गूगल में आप जैसे आ जाओ तो यहाँ पर आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट, ठीक है। सो गाइस जैसे आप माई इंस्टेंट करके सर्च करोगे तो सबसे पहले फर्स्ट में तो एक बटन मिलेगा रेड कलर का, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो। इस वाला जैसे बटन लग रहा है, ये वाला जो इसके ऊपर आपको करना है क्लिक, लिंक जो है ब्लू कलर का क्लिक करना है, आपको जस्ट ओपन करना है। सो गाइस जैसे आप ओपन कर दो तो गाइस इस टाइप से देखो बहुत सारे बटन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। आपको इस बटन में कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है जब तक मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ। जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, हम आप पहले इसको ऑन कर दे, क्योंकि ये जो वीडियो मेरा हो रहा है ना साउंड का शो होगा तो अच्छा लगेगा, मतलब जो साउंड इसमें सुना रहा है तो अच्छा लगेगा। तो चलो हाँ, तो इसमें जो मेन बात है, इसमें तो बहुत सारे बटन है, इस बटन का एक एक मीम साउंड है, ठीक है। तो मैंने पहले आपको सुनाता हूँ। सबसे पहले फर्स्ट वाला जो है फा वाला, अच्छा ठीक है। उसके बाद ये वाला कौन है, और ये वाला थोड़ा अच्छा ब्लैक कलर, जो अच्छा लग रहा है साउंड। चलो उसके बाद और क्या है, वाओ वाओ, ये कहाँ है भाई, डर लगे मेरे को। देखो अभी जो है क्या हुआ, इसके अंदर बहुत ज्यादा जो है साउंड इफेक्ट भर भर के जो ट्रेंडिंग वाला है, और आप लोग कहीं से डाउनलोड करके अगर डाल तो क्या होता है कॉपीराइट आ जाता है। लेकिन गाइस ये अगर डाउनलोड करके आप डालोगे कॉपीराइट नहीं आएगा। कैसे डाउनलोड करना है हम आपको दिखाएंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको कोई सा भी जिसको, चलो ये ब्लैक वाला जो फाइल, इसको हम क्या करेंगे डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले ये आपको हम सुना दे, ये वाला डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पर देखो लव रिएक्ट है, कॉपी लिंक है, और साइड में जो शेयर का एक बटन, जब हम शेयर बटन के ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या बोला है माई इंस्टेंट MP3। तो इसके ऊपर जस्ट हम यहाँ पर दिखा रहा है। तो यहाँ पर डाउनलोड करना कैसे है, डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले देखो लिंक है और भी बहुत सारे ऑप्शन है। तो हम जस्ट इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर जो लिखा हुआ था क्लिक किया, तो यहाँ पर देखो डाउनलोड 3 का ऑप्शन दिया। कहाँ क्लिक करना है आपको, यहाँ पर जहाँ पर फा लिखा हुआ है इसके ऊपर, फा के ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो इस टाइप से दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, डाउनलोड MP3 जो दिखा रहे हैं, हम इसको डाउनलोड करने वाले हैं। तो हम क्या करें, डाउनलोड MP3 के ऊपर क्लिक करना। अगर आप इंस्टॉल करेंगे माई इंस्टेंट ऐप तो आप इंस्टेंट ऐप करके भी इंस्टॉल करके भी उस ऐप से भी यूज कर सकते हो। मैं बोलूंगा कि क्रोम ब्राउजर से अच्छा होगा। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर डाउनलोड MP3 के ऊपर क्लिक करेंगे और मेरा सीधा के सीधा यहाँ पर देखो ओपन का एक बटन दे दिया, मेरा जो है इंस्टेंट डाउनलोड हो गया। तो हमें आपको प्ले करके सुना देते हैं। देखा, अच्छा लग रहा है ना सुनने में। देखो अगर मेरा कॉपीराइट आता तो इस वीडियो में आ जाता, क्योंकि मैं आपको साउंड सुना भी रहा हूँ, ठीक है। तो गाइस इसमें कुछ कॉपीराइट क्लेम कुछ भी नहीं आएगा, आप इजीली यूज करो, ठीक है। मैं बहुत गिन चुन के ये जो सेटिंग है, सॉरी ये जो वेबसाइट है, मैं बहुत ढूंढ के ले आया हूँ, क्योंकि मेरे को खुद को ही जानना था ये साउंड कहाँ से मिलेगा इस, ठीक है। तो गाइस आप इसी टाइप से डाउनलोड कर सकते हो, और वीडियो में आप यूज कैसे करोगे हम वो भी हम आपको बता देते हैं। हम आ जाए सबसे पहले काइन मास्टर में। चलो हम काइन मास्टर में आ गया, और ये देखो मेरा वीडियो है, ठीक है। ये मेरा वीडियो है, हम एडिट किया था। देखो ये जो वीडियो मैंने एडिट किया था, ठीक है, इसको थोड़ा मोबाइल को थोड़ा हॉरिजॉन्टल मूव कर लेते हैं। एक कार्टून वाला वीडियो बनाया था, इसके अंदर वो वाला फा यूज करेंगे। फा यूज करना है, नॉर्मली कुछ नहीं करना है। देखो ये देखो हो रहा है। हम अगर मानो कि आप बीच से करेंगे तो यहाँ से जस्ट आना है, ऑडियो के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखो आपको फाइल ऑप्शन मिलेगा, माई फाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा, देखो यहाँ पर बहुत सारा साउंड इफेक्ट में फा वाला देखते हैं हम कहाँ, ये देखो फा, ये देखो ये वाला फा जो है हम कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। आप जहाँ इंटरेस्टिंग लगे वीडियो वहां पर आप ऐड कर सकते हो। तो हम यहाँ पर ऐड कर देते। चलो
ये तो ऐड हो गया। हम इसका थोड़ा इसको हम कट कर देंगे, थोड़ा हल्का सा थोड़ा कट करके इसका जो पहले वाला जो साउंड था इसको क्या करेंगे थोड़ा लो कर देंगे, क्योंकि ये जो फा वाला साउंड है थोड़ा ज्यादा सुनाएगा। तो लो कर देखो, अभी देखो वीडियो कंप्लीट कर दे। देखो देखा, मतलब ये नॉर्मल सा वीडियो में आपको दिखा रहा है। सो गाइस आप इसी टाइप से क्या कर सकते हो, आपका जो वीडियो है वीडियो में फा का एडिटिंग करके लगा सकते हो और डाउनलोड करके, तो हम पहले आपको सिखा दिया। और इस वजह से आपको क्या करना है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है भाई, सब्सक्राइब करो जल्दी फटाफट सब्सक्राइब करो। आप लोग सब्सक्राइब ही नहीं करते हो भाई, वीडियो देख के भाग जाते हो भाई, सब्सक्राइब करो भाई। मेरे को सिल्वर डायमंड गोल्ड प्लेटिनम जो भी है डायमंड जो सॉरी उतना नहीं, मेरे को जो भी बटन है वो मेरे को चाहिए। तो सब्सक्राइब करके मेरा सब्सक्राइबर बढ़ाओ और मेरा वीडियो देखो, ठीक है। और वीडियो में कुछ भी अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे को कमेंट करो, भर भर के कमेंट बॉक्स फका हुआ है, कमेंट करो, कुछ भी पैसा वैसा कुछ नहीं लगेगा, ठीक है। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो थैंक्स, वंदे भारत, जय हिंद, जय जय हिंद।